सफेद जिन, मुझे काम बता, वरना मैं आज तुझे खा के ही जाऊंगा। ये जो प्लॉट पड़ा है यहाँ पर तू अच्छा सा तालाब बना दे। भागो भूत। ये ले, और काम बता। कुछ नौकर दे दे जो मेरी सेवा करें। ये ले, और काम बता, वरना तू आज मेरी खुराक बनेगा। ऐसा कौन सा काम बताऊं जो मैं बच जाऊं? ये ले सफेद जिन, मुझे इसमें इस तालाब से पानी भर के दे दे। हाँ? हैं? इसमें तो पानी भर ही नहीं रहा है। लगता है चालाक किसान ने मुझे फिर से बेवकूफ बना दिया। यहाँ से भाग जाता हूँ, इसे खाना बहुत मुश्किल है। सफेद जिन, अगर तेरे पास शक्ति है तो इस किसान के पास तेज दिमाग है। इतनी आसानी से तेरे हाथ नहीं आऊंगा।